दोस्तों, हवाई जहाज़ में सफ़र करना तो सबकी ख्वाहिश होती है, क्योंकि इसमें सफ़र करना तो बस और ट्रेन के मुकाबले काफ़ी आरामदायक होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र आप लोगों को एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन मोबाइल पर। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और वीडियो को दोस्तों मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, बीच में इसकी बिल्कुल भी ना कीजिए। तो चलिए हम सीधा टॉपिक पे चलते हैं। हम में से ज़्यादा लोग हवाई जहाज़ से यात्रा करना पसंद करते हैं, लेकिन आपको क्या पता है कि इस आरामदायक सफ़र के पीछे कुछ ऐसी बातें भी हैं जो बड़ी बड़ी एयरलाइंस कंपनियां हमें नहीं बताती है। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसी चीज़ों से पर्दा उठाने वाले हैं जिससे सुनकर आप चौंक जाएंगे। नंबर 1, क्या आपको पता है कि हवाई यात्रा के दौरान किसी पक्षी के टकराने से प्लेन पूरी तरह से दुर्घटनाग्रस्त हो। हालांकि यदि प्लेन का एक इंजन भी दुर्घटनाग्रस्त हुआ है तो प्लेन दूसरे इंजन पे उड़ान भर सकता है। नंबर 2, अगर बीच सफ़र किसी यात्री की तबीयत बिगड़ जाती है तो फ्लाइट अटेंडेंट को प्राथमिक उपचार करने पड़ते हैं। ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर किसी विशेषज्ञ से संपर्क किया जाता है और उनके कहे अनुसार दवा दिया जाता है। और ऐसा होता है कि बहुत दुर्लभ हालात में ही यात्रा के बीच प्लेन को लैंड कराया जाता है। यदि इस बीच किसी की मौत भी हो जाती है तो उसे सफ़ेद चादर से ढक दिया जाता है और किसी बैठे दूसरे यात्री को पता भी नहीं चलने दिया जाता है। नंबर 3, फ्लाइट की कार्गो में यात्रियों के सामान ही नहीं बल्कि उसमें संभव हो उसमें कई ऐसी चीज़ें ट्रांसपोर्ट की जाती है और हो सकता है कि आपके सामान के पास ही लाश रख के ले जाई जा रही हो और आपको पता तक नहीं चलती है। नंबर 4, अगर आपको पता चले कि आप जिस जहाज़ में यात्रा कर रहे हो उसका पायलट सो रहा है तो आपके दिल पर क्या बीतेगी दोस्तों। लेकिन ऐसा अक्सर होता है कि यात्रा के दौरान थकान दूर करने के लिए कई पायलट जहाज़ को ऑटो पायलट पर रखकर और हल्की नींद ले लेते हैं। नंबर 5, दोस्तों आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि हवाई जहाज़ में खाए गए खाने में नमक का स्वाद पता नहीं चलता। कारण यह है कि दोस्तों ज़्यादा दबाव होने के चलते हमें खाने में नमक का पता नहीं चलता। इसलिए एयरलाइंस में दिए गए खानों में ज़्यादा नमक डाला जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक देखते रहिए हमारे इस चैनल को, और इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपको बहुत बहुत धन्यवाद।